और गाइज मैं नहीं मांगती अपने पति से पैसे। क्या बात कर रहे हैं? तो रुको जरा। ना ही उसके सामने हाथ फैलाती हूँ, ना ही उसके सामने गिड़गिड़ाती हूँ। अच्छा, क्योंकि ऐसा है, मांगने से भी तो वो देने से रहा है। बात तो सही है। फालतू में हो जाएगी मेरी बेइज्जती। इसलिए मेरा एक ही उसूल है, मैं डायरेक्ट चोरी करती हूँ और ऐश करती हूँ। क्या पति मेरा है तो ऑब्वियसली उसके पैसे भी मेरे ही हुए। भाई सब गोलमाल है।